ये देखो बच्चों, हमारे पास कितने सारे खिलौने हैं। ये देखो, ये है हमारे पास खिलौने का पहाड़। इतना बड़ा पहाड़ है हमारे पास खिलौने का। कौन से खिलौने हैं इस पहाड़ के अंदर, चलो जल्दी से देखते हैं। ये है सबसे ऊपर ऑटो रिक्शा, फिर है ये बाईसाइकिल, ये है ट्रैक्टर, ये है एक जेसीपी, ये रहा एक ट्रक, ये रहा एक बड़ा सा ट्रैक्टर, और ये रहा ट्रैक्टर का ड्राइवर, ये रहा दूसरा वाला ट्रैक्टर, ये रहा एक बड़ा सा डंपर, और ये रहा एक बड़ा सा ट्रक, और ये छोटा सा पानी का टैंक जो इन खिलौनों के नीचे दब चुका है बच्चों। चलो इन सब को बारी बारी से नीचे उतारते हैं, इस पहाड़ को तोड़ते हैं। चलो सबसे पहले इस ऑटो रिक्शा को नीचे उतारते हैं हम। ये उतार दिया है हमने ऑटो रिक्शा को नीचे। ये देखो, ये आ गया है नीचे। चलो ऑटो रिक्शा, ये देखो ये जा रहा है ऑटो रिक्शा। ये कहाँ जा रहा है बच्चों? ये जा रहा है अपने घर पर। और कौन सा खिलौना है? और है हमारे पास ये बाईसाइकिल। ये देखो, ये रही एक बाईसाइकिल। ये क्या, ये तो गिर गई। चलो इसको वापस सीधा कर देते हैं। ये कर दिया हमने इसको सीधा। चलो बाईसाइकिल, अब तुम भी घर चलो। ये जा रही है हमारी बाईसाइकिल घर, ये आ गई। अब और कौन सा खिलौना है हमारे पास? किसको नीचे उतारे? इस ट्रैक्टर को नीचे उतारते हैं। ये देखो, ये आ गया है हमारा ट्रैक्टर। देखो कितना प्यारा ट्रैक्टर। ये क्या, इस ट्रैक्टर की तो ट्रॉली के टायर ही नहीं है, तो क्या ये ट्रैक्टर इसको खींच पाएगा? चलो देखते हैं क्या ये इसको खींच पाता है। हाँ, ये तो इसको खींच पा रहा है बिना टायर के ही। चलो ट्रैक्टर, तुम भी अपने घर चलो। ये चला हमारा ट्रैक्टर अपने घर पर। और कौन से खिलौने हैं हमारे पास? सबसे ऊपर ये है जेसीपी जो हमारे पास है और सबसे ऊपर खड़ी है। ये देखो, ये आ गई हमारी जेसीपी जो है सबसे ऊपर ही खड़ी। ये देखो, इसके पीछे वाला हत्था टूटा हुआ है, चलो इसको सीधा कर देते हैं। और कौन सा है इसका हत्था? ये आगे वाला इसका हत्था है। ये देखो कितना प्यारी लग रही है ये जेसीपी। चलो ये भी हमारे घर जाएगी अब। ये देखो, ये भी अपने घर जा रही है पहाड़ से नीचे उतरकर। ये चली गई जेसीबी घर। ये रहा ऑटो रिक्शा, ये रहा ट्रैक्टर। और कौन से खिलौने बचे हैं? और ये है हमारे पास एक ट्रक। ये देखो बच्चों, ये रहा हमारा ट्रक। चलो इसे भी घर लेके चलते हैं। ये भी एक बिना टायर का ट्रक है जिसके पास एक टायर ही नहीं है, फिर भी चल रहे हैं ये सारे के सारे खिलौने। और कौन से हैं? वर्कर भैया, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तुम आओ नीचे यहाँ से, नहीं तो इस खिलौने के नीचे दब जाओगे। और कौन सा है? ये देखो, ये रहा एक साइड में चुपचाप बैठा है, इसको लेके आओ पहले। ये लेके आ गए हम इसको। चलो इसको भी घर लेके चलते हैं। ये जा रहा है हमारा मॉन्स्टर ट्रक। काफी आवाज भी करता है ये देखो, इसकी आवाज कितनी खतरनाक है बच्चों। आपको सुनाई दे रही है क्या इसकी आवाज? और कौन सा खिलौना है? ये देखो, ये बचे हैं दो ट्रैक्टर। इनको भी जल्दी से नीचे लेके आओ। ये रहे देखो हमारे पास ट्रैक्टर, कितने प्यारे प्यारे ट्रैक्टर हैं ये बच्चों। चलो इसको, चलो ये तो काफी तेजी से जाते हैं। ये देखो काफी तेजी से चल रहे हैं ये आ गए हमारे ट्रैक्टर। और कौन से खिलौने बचे हैं? अब तो हमारे पास इतने ही खिलौने बचे हैं, जिनमें से एक है ये ट्रैक्टर। ये देखो हमारे पास ऐसे दो ट्रैक्टर हैं। ये दोनों ही ट्रैक्टर काफी बड़े हैं बच्चों। चलो इनको भी जल्दी से घर लेके चलते हैं। ये आ गए हमारे ट्रैक्टर यहाँ पर। ये रहे हमारे पहले वाले खिलौने जो सारे लाइन में लगे हैं। अब कौन से खिलौने के लिए? इस छोटे वाले को लेते हैं बच्चों। ये देखो, ये रहा छोटे वाले खिलौना जो है पानी का टैंक, और ये रही इसकी गन जो पानी फायर करती है। ये देखो काफी पीछे पानी को बाहर होने की वजह से ये तो आगे से ये ऊपर हो रहा है। ये देखो, ये जा रहा है घर। ये आ गया बच्चों। और कौन सा खिलौना बचे हैं हमारे पास? बचे हैं ये बड़े बड़े ट्रक। ये देखो, ये रहे वो बड़े बड़े ट्रक। ये क्या, इसके टायर में तो ये क्या अटका हुआ है? ये तो कुछ गंदा है जो इसके टायर में अटक गया है। चलो इसको हटाते हैं जल्दी से। ये तो हट ही नहीं रहा है। चलो इसको बाद में हटाएंगे, पहले इसको यहाँ से हटाते हैं। ये रहा एक बड़ा सा ट्रक। ये देखो कितना बड़ा ट्रक है ये। चलो इसको भी कहीं लेके जाते हैं। ये देखो बच्चों, ये रहे हमारे सारे के सारे खिलौने।